राम राम प्यारे दोस्तों। ये है जी स्ट्रॉबेरी के पौधे। कुल मैंने 5 पौधे खरीदे थे नर्सरी से। 3 मैं पहले ही लगा चुका हूँ। अब बारी है बाकी बचे हुए 2 पौधे लगाने की। उसके लिए मैंने अपने गार्डन की सॉइल को पहले ही प्रिपेयर करके रख लिया है। अब देखिए इस तरीके से मैंने इनको लगाया है और थोड़ी सी इनको मिट्टी से ऊपर से कवर भी कर लिया है। ज़्यादा कवर नहीं करना है इनको ऊपर से, थोड़ा सा मुंह इनका बाहर ही रखना है आपको। तो आप भी ऐसे अच्छे अच्छे पौधे लगाएं अपने घर पे और फ्रूट्स का आनंद लीजिए। थैंक यू।